सो हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। फ्रेंड्स, आज हमारे पास एक मिक्सर ग्राइंडर मिक्सी है। तो इसमें चलने में दिक्कत ये आ रहा है कि इसको गिलास को चलाने में ये साउंड करता है, बहुत ही ज़्यादा ख़तरनाक आवाज़ करता है ये। तो हम आपको बताएंगे कि ऐसे आवाज़ को किस तरह ठीक किया जाता है। तो आपको पहले मैं इसको चेक करके दिखाता हूँ कि कैसा आवाज़ है, किस तरह चल रहा है ये। तो मैंने बिजली में लगा लिया हूँ, ये है, और इसका स्विच देता हूँ। ये देखो चलने में कैसा दिक्कत कर रहा है। ये ब्लेड भी थोड़ा ऐसे ऐसे करके चल रहा है, और ये गिलास में ही दिक्कत है, मिक्सर में कोई दिक्कत नहीं। मैं आपको मिक्सर भी चला के दिखाता हूँ। तो हमारा गिलास निकालने के बाद मिक्सर बिल्कुल सही चल रहा है। तो ये गिलास में प्रॉब्लम है। गिलास में कैसे प्रॉब्लम हो जाता है मैं बताता हूँ। ये हमारा जो ब्लेड जो घुमाता है, ये बुश इसमें लगी होती है, तो वो बुश टूट गया है, या टूट भी जाता है, या तो फिर ये बुश कट जाती है, तो दिक्कत करता है चलने में। तो मैं आपको बताऊंगा बिल्कुल आसान तरीके से ठीक करने के लिए। आप बिल्कुल घर पे भी चेंज कर सकते हो आप। तो चलिए, पहले आपको खोल लेनी है ये कपलर को या चक्री को। तो हाथों की मदद से खुल गया तो ठीक है, ना तो चाबी का उपयोग करता मैं। तो हमारा आसानी से खुल गया ये। इसकी जो कपलर होती है उल्टी चक्कर की होती है। मैंने खोल लिया, आप उसी हिसाब से खोल लेना है आप, और इसको निकाल लेनी है। ये देखो बुश कैसा मेरा कट गया, ये देखो दिख रहा होगा आपको, बिल्कुल टूट के बिखर गया ये। तो आपको पहले निकालना है इसको। अब आपको इस टाइप की कोई बम्बू ले लेनी है, उसको इस प्रकार गिलास करके ये रख लेना है। उसके बाद एक इस प्रकार की रॉड ले करके इस तरह रख करके आपको धीरे धीरे चोट मारनी है। ये हमारा निकल गया बुश। ये देखो किस टाइप का टूट गया है, ये बिल्कुल ख़राब हो गया था ये। तो मैं इसको नया डालूँगा। तो हमारे पास ये बुश ला रखा हूँ। ये आपको आसानी में मार्केट में 20 से 25 रुपये में आसानी से मिल जाएगा कहीं भी इलेक्ट्रिक शॉप पे। तो इसको लगा लेनी है। ठीक गिलास को उस प्रकार रख के ऊपर से डाल लेनी है, और हथौड़ी की मदद से आपको ठोक लेना है। ये हमारा बुश देखो लग गया। उसके बाद आपको ये चक्री ले लेनी है। एक चक्री उठा लेना और ब्लेड उठा लेनी है। तो इसमें मैंने 2 वासर डाल दिया। उसके बाद इस प्रकार डाल लेनी है। ये देखो ब्लेड मेरा बिल्कुल फिट बैठ गया। ब्लेड मेरा बिल्कुल नीचे सटने से थोड़ी सी ऊपर है। मसाले बिल्कुल मस्त पीसेगा इसमें। तो और ये पीछे साइड में भी जितने वासर लगेगा डाल लेनी है। तो एक और एक और डालना है। 2 डाल दिया। वो अपने हिसाब से वासर डाल लेना, जितना खोजे उतना डाल लेना। उसके बाद आपको कपलर टाइट कर लेनी है। ये उल्टी चूड़ी की होती है। देखो किस प्रकार टाइट कर रहा हूँ तो टाइट हो रहा है ये मेरा बिल्कुल मस्त हो गया, ये लग के फ्री भी है। तो आपको मैं चेक करके भी दिखाऊंगा, साउंड वगैरह सारा चेक कराऊंगा कि कैसे ठीक हो गया या नहीं। तो मिक्सर में लगा लिया, ये लग गया। और ये हमारा बोर्ड में लाइन दे रखा हूँ, ये लाइन ऑन कर देना है। उसके बाद चेक करता हूँ आपको स्विच देकर। ये देखो मेरा मिक्सर बिल्कुल मस्त चल रहा है और बिल्कुल अच्छे से ठीक हो गया है। तो इसी तरह वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को लाइक सब्सक्राइब करें, और अगर आपको कोई दिक्कत हो कमेंट बॉक्स में जाकर कमेंट करके बताएं, ज़रूर मैं आपको रिप्लाई दूंगा। थैंक यू सो मच।